भाई जी की कहते ने ਉਹਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਇਹ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਹੈ ਚੀਜ਼ ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਭਾਈ ਜੀ ਹੈ ਜੋਕ ਹਰ ਲੋ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਉੱਥੇ ਸਿੱਧਾ ਕਰ वो कंडे मार देगा नहीं मारता कंडे ये चेक करें ये भाईजान मैजिक है ये जादू है ये देखे ना छुप गया ये तुसी गेंद समझते पे हो पर गेंद नहीं जेगा आप ऐसे करो खुलन दे हाँ जी यूट्यूब में आएगा इसको एक दफा खुलने दो इसको जरा खुलने दो खुल जा सिम वो पहले आया वीडियो में जब ना इस तरह ही तो बंद कान नहीं आया आए ये चेक करें जरा इसने जब कांडे मारने न लग पता जाना ये स्पेशल भाई आपके लिए मैं कब्रिस्तान से लेके आया हूँ दादा कटो सारे लाइट थोड़ी पीछे भाई आए नहीं देखो फिर बोनिया कहाँ करनी क्या उन्होंने इंतजार हो रहा कदों खुले एसी वेखिए भाईजान इसकी दवाई भी बनती है अच्छा जी किस चीज की वो खुल गई देखो ये देखें ये खुल गया वो भाई कंडे ना मार दे नहीं मारती ये देखें ये खुल गया ओए वो वैसी बात कह रहे हैं कहते कान में ये देखें ये बच्चा है अभी के ये पूरा जवान है ये भाईजान फुल जवान है फुल जवान है नहीं जी शो ला रहे चुकलो पता नहीं ये अडल्ट पीस है ये मेलिया नहीं लगता कहंदा चुकलो पता नहीं की जी हुन वेलिया ठीक है ले जाओ सही है ओए नहीं मार ओए ना कर यार ना ही मार दे चेक करो जरा ये अब कुत्तों को डालने लगे ਇਹਨੂੰ ਛੱਡਣ ਲੱਗੇ ਅਸੀਂ सभी शहरी बच्चे इधर च आ सकते ने हाँ जी ये देखो जरा ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੁੱਤੇ ਆ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਇਹ ਪਾਤਾ ਕੁੱਤਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ खाया ना मार देना नहीं मार दे हो गया जी मार दे नहीं मारदा मार दे नहीं मरदा इनके वो चेक करो ना हो गया जी कुत्तियां दे साडे हल की है यार क्या भाई कमाल भाई क्या हुआ हेलो लाइट मार पकड़ने लगा बाद जला गया वो चेक करो वो फड़ लिया उन्हें वो मारता है नहीं भाई वीर जी ओ परे नु छड़ दियो उधर लाइट मार उधर मारी लाइट ते लगा ले जी ये बैठा हुआ है अभी लाइट कोई वैसे ही कर ओपन कर जिस तरह पहले मार दी ये चेक करें नहीं अभी जिंदा है वो भी ले उस गुमसुम होया है ओए ना मारी उन्हें फिर उक्का ही नहीं खुलना निकल लिया साथ साथ चेक कर वो देख खून निकल रहा दांत बच गया हां दांत लग गया हुआ ओए होए आइयो ये चीजें देखो ये चेक करें तूड़ी पड़ी है सुनसान इलाका दिखा जरा दिखा ठीक से तूड़ी दिखा जा उस दिन दूर से कब्र दिखा फिर पे आएगी फिर पे आएगी ये कौन है यार क्या बात है चेक करो इकबाल भाई ओ ना कर तेरी मेहरबानी भाई इधर कोई आ गया ना ते साडियां लग जानियां दौड़ा मेहरबानी है चेक कर रहे हो ते ए जा रहा जे नाला की ए फसलां में पानी लगा ओए ओ भाई उसने अब उसकी जान नहीं छोड़नी जब तक उसने खाना नहीं है अच्छा जी मार देना उसने हाँ जी है चेक करो संसार यार हम जो है ना वो एक चीज से रह गए ठीक है एक चीज से हम रह गए किस चीज से ये पकड़ो यार हाँ जी भाई इधर आ जाना एक चीज से हम रह गए हॉर्स राइडिंग से अच्छा नहीं कर सके वो बेसिकली ना कर ये रहा था घोड़ा कि हमने उसके ऊपर बैठना था हम घर से ये बकर लाइट नीचे कर लेकिन हमें पता ये लगा कि वो रात के टाइम जो ना वो डर जाता है हाँ घोड़ों की एक नेचर है भाई नहीं अपनी सेफ्टी अच्छी है जानवर का क्या भरोसा भाई बताओ लेकिन वो डर रहा था तो उसके साथ बिलीव कर हाँ हम जी। भी डर रहे थे हाँ जी हम नहीं चाहते कि कोई नुकसान चोट लगी हुई थी ना वैसे वजह से हमने फिर उसे छोड़ा है इस वजह से तो बाकी वाला एंजॉय करते हैं हाँ। तू लाइट अक्ची मार ला बाकी फिर भी एंजॉय किया यार ये वो कब्र है जो आपको बकर लाइट मार सामने दूर से दिखाई थी बकरी तो लाइट हाँ देखो ये है तूड़ी शायद आपको नजर आ रही होगी ये पिछली देखो ये दफा वो भी आपको तुहानू कब्र दिखाई थी ये वो बड़ी खबर है हुन सानू कमेंट च दसना किस चीज दी ये खबर है देखो ये दूर दूर ओ तक भाई वो ले गया मुझे लगता है उसको वो ले गया ही किथे फिर वो भज गया ओ पई वो उधर ही है लब ले मारती मेरे ख्याल नाल वाह यार
चलें जी, मिलते हैं आपको अब थोड़ी देर तक। एंजॉय कर ले थोड़ा बहुत, है ना कुत्ता सामने पे आ जावे। बाकी मिलते हैं आपको थोड़ी देर तक। हाँ जी, आए जरा आपको एक हॉरर डेयरी दिखाते हैं। ये जो से काफी पुरानी है। इधर कोई आ सकता है जिगरे वाली बंदा जिमें असी आए हैं। चेक करना, ये बंद हुए ना तो एक अर्सा हो गया तो बाद के चमड़े ना पे हो गया। ये चेक करें, ये हम आए हैं बस ज्यादा ना जाओ उस्ताद, करंट भी लग है चेक कर रहे हो। खतरनाक जगह। उधर लाइट मार जरा, खौफ का दूसरा चेक नाम, करो। खौफ का दूसरा। हाँ जी, ये चेक करें। वे तारे वो खुदली बनी है मेरे हिसाब से भैंसों गाय वगैरह के लिए। ते है डेयरी फार्म। हाँ जी इकबाल भाई, की होया, डर लग रहा? आज तो मैनू माफी दे दे। किन्ने ਤੁਹਾਡੇ ਪਰ ਦੱਸੋ। नहीं इस टाइम तो नहान का मूड कोई नहीं है भाई, नहावांगे सुबह। इस टाइम कोई चक्कर नहीं, नहाने अभी तक तरा निकले एक घोड़े वालों तरा कड्डे ने, एक हुण कड्डे ने। इन्हां दा पता नहीं अज कोई दिल कर रहा है डरान दा। अच्छा, मेरा डरन दा मूड नहीं है, जान के उस चीज वाल लेके जा रहे हैं। वो सारे बंदे नाल नहीं, तो क्यों डरना है यार? यार आप टेंशन ना लो, हमारे एक वीडियो बना दो। खुदा की कसम काम पे टांग रही हैं। काम पे टांग। अच्छा इधर मारो जरा, वो बच गया ही मैं। ये चेक करें, वो देखो वो कोई चीज खड़ी है उधर। किधर? वो देखो, वो माफी नहीं देता भाई तुम अपनी भाई। वो देखो क्या है, इधर मार लाइट जरा, ये चेक करें। हाँ जी भाई, है किसी का मूड शूट नहान होंदा? हाँ जी भाई दसो। हाँ जी सोहलाल, हमजा भाई, अंदर मच्छियां भी है? नहीं डंगर ना। अच्छा, अंदर मच्छियां ही हैं। यहाँ 2 करोड़ की मछलियाँ छोड़ी हमने। वो मछलियाँ भी हैं वाकई, वो मछलियाँ। बाकी बातें बाद की, वो इधर मछलियाँ भी हैं। वो कुंडी लाओ यार, कुंडी डालें। दूसरी लाइट कर, ओपन कर लाइट। ये चेक करें जरा, ये मछलियाँ, ये छोटी मछलियाँ, डड्डू मछलियाँ ही। क्लोज मारना, लंबी कर ऐसे। एक ये है, ये चेक करें, ये मछलियाँ जा रही हैं। 4 हैं भाई, आ रही है नजर, एक नहीं है। ये देखो वो करीब सारी हैं। ये देखो वो। हाँ जी नहाना जी, फिर इकबाल साहब दसो। नहीं ये जानवर के लिए है, ये नहाने वाला नहीं है, ये जानवरों के पानी है। मैं देख लिया कितना अच्छा, ये मिनरल वाटर है। मैंने देख लिया, बहुत अच्छा पानी है। ये पानी नेस्ले का है। हाँ जी, इधर से गुजर के उधर जाना पड़ेगा। सारे भाई नेस्ले वाले इधरों आगे भर के लेके जाते हैं। हम ये भाइयों के पास है। हाँ जी ये भाई हैं। हाँ जी भाई जी, क्या नाम है आपका? भाईजान मेरा नाम शाहिद है। शाहिद भाई, शाहिद कपूर है ये। बिलाल साहब जी, जी बोल जी। बड़ा भाई तेरा खिची साहब। हाँ ये भाई खिची साहब है जी बोल। ये इनके पास हम पहले भी नहीं गए पता, थे, लेकिन तो खिची साहब हैं ये हमारे। माशाल्लाह बड़ा भाई प्यार से वाला। अच्छा लगा। बाकी ये भाई के अब डेरे पे आए हैं। ये आपको जो सा हॉर्डर फॉर्म दिखाया ना, डेयरी फार्म, ये भाई का डेयरी फार्म है। ये डेरा अच्छा वैसे आपको फुटबॉल दिखाया था ना, छोटा सा हाँ जी, कांटों वाला, हाँ ये जी। भाई ने रखा हुआ है। पकड़ा। ये बातों की बातें मेहनत करके कब्रिस्तान से हमें दिखाने के लिए। ये दिखाने के लिए नहीं है, ये डराने के लिए था। अच्छा भाइयों ने डेरा वेखो किस जगह ते बना। अब यार फुल अंधेरा। अंधेरा नहीं है। हाँ जी। है ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਮੂਵੀਆਂ ਦੇਖੋ ਨਾ ਹੌਰਰ, हाँ जी, ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਸੀਨ ਨਾ ਬੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਨੇ। ਤੇ ਆ ਭਾਈਆਂ ਨੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਐਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ नहीं है मूवी शूवी कोई बनन ली, कोई बंदा कहे इन्होंने ते दे देंदे ने। मूवी ਸਾਡੀ ਬਣ ਤੇ ਗਈ ਹੈ, बन ते गई है एक ਰਾਹ मूवी। ਨਿਕਲੇ ਪਏ ਨੇ, ਮੂੰਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਿੱਧੇ ਹੋ ਰਹੇ, ਯਕੀਨ ਮੰਨੋ। ਤੇ ਲੇਕਿਨ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਰਾਤ ਦੇ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਆ ਗਏ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ, ਰਾਤ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਆਣਾ, ਜਦੋਂ ਆਏ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਦਿਨੇ ਹੀ ਆਣਾ। ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਆ भाई पता क्यों तुम दिखाया? हाँ जी। कल अगर तुसी आओ ना किसी को, हाँ जी। तुम डरावना चाहे ब्याह है, बच्चे ने डर जान के मम्मी यानी कि ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਡਰਾਤਾ ਕਿ ਬਾਅਦ ਚੋਂ ਡਰਨ ਲੱਗੇ। सानू दसिया जाका लाया। हमने अच्छा बताया। तुम्हारा जाका लाया, आपका डर उतार दिया। हाँ ये इन्होंने हमारा उतार दिया। गुड बॉय। आपका डर उतार दिया। लेकिन यार ये आपको इस जगह से डर नहीं लगता? नहीं भाई, ये जम्मे पली है। वो भाई जो है ना कच्चे वाला, वो इधर ही रहता वो कच्चे वाला, वो देखो। यहाँ ही रात पूरी। जी जी भाई, हिम्मत है। वो भी खेला भाई चलाओ वो भी भाई दिखाने हैं कितने हैं। अकेला होता है। अकेला डोंट ईट बनानास है या अकेला। जब इधर सोता है ना रात में, सुबह जब आप आएंगे तो कब्रिस्तान से नहीं कब्रिस्तान से गिद्दड़,
से ये वो चीजें हैं जिनके नाम हमें भी नहीं पता। हाँ जी, हैं सनी साहब? ये वो जिनको चीजें पता है वो जरा हमें जिनका इंग्लिश में हमें बताएं, जिसका नाम नहीं पता और ना वो चीजें हमने देखी हैं। देख सकते हैं ना कि हमारे इर्द गिर्द सारी ये यार सुनसान तू इलाका लाजमी है। बहाना है, तू इधर आ जा यार। अफाक के दादा की कबर, अफाक के दादा की कबर वो देखो। हाँ, वो चेक कबर नहीं है, ये भों वाली दाढ़ है। क्या है वो? तूड़ी नहीं नहीं, जो पहले आपके पास का है। भों वाली दाढ़ कहते हैं। भों वाली दाढ़ है। भों वाली ये वो बहुआ, ये वो बहुआ। लेकिन यार बड़ा अच्छा लगा है। हाँ जी, लेकिन ये चीजें देखे अभी तक खुदा की कसम होता है ये कितने डरा निकले पे ने। हाँ जी, आयो, डर डर के ना निकल गए। चलें जी, मैं पेपर भी नहीं लाया। ये आपको दिखा दिया ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਵੇਖ ਲੈਣਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਡਰ ਲੱਗਦਾ ਆਪ ਹੀ ਡਰ ਜਾਣਾ, ਇਕੱਲੇ ਬੈ ਕੇ ਨਾ ਵੇਖਣਾ, ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਇਹ ਚੈੱਕ ਕਰੋ, ਇਹ ਟੋਕਾ ਲੱਗਾ ਜੀ ਇੱਥੇ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਜਿੰਚਲੇ ਲਈ ਰਾਤ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਪੱਠੇ ਪੁੱਠੇ ਵੱਢਦੀ। ਬਾਕੀ ਇਹ ਚੈੱਕ ਕरें, फुल अंधेरा, सुन्नाटा। बाकी मिलते हैं आपको थोड़ी देर तक जी। ये चेक करें, इस टाइम अब रात हो चुकी है, थक कर के आके इंजॉय कर के तो अब हम लेट गए हैं जी छत पे। है चेक करो, फुल अंधेरा, अजाने वगैरह भी हो गई हैं। है बकाया भाई सुते ने, है चेक करो। ਸੁੱਤੇ ਕਿੱਥੇ ਆ? ਸੌਣ ਦੇਣਗੇ ਤਾਂ ਸੋਵਾਂਗੇ। ਤੇ ਚੈੱਕ ਜਾਣ ਕੇ ਝੂਠ ਮਾਰੀ ਜਾਂਦਾ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਝੂਠ ਦੱਸੀ ਜਾਣ ਡਿਆ ਕਿ ਸੁੱਤੇ। नहीं नहीं सुते नहीं, बस दस दिता ਤਿਆਰੀ ਸੁੱਤੇ ਕਰਨ ਨਹੀਂ। ਡੇ ਸਾਂ। ਇਹ ਚੈੱਕ ਕਰੋ, ਇਹ ਭਾਈ ਜੀ ਇਹ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨੀਂਦ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਕਿੱਥੇ ਨੇ, ਕੋਲੋਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੰਗੀ, ਕੋਲੋਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੰਗੀ ਭਾਈ ਨੀਂਦ ਇਹਨਾਂ ਦੇ। ਉਹ ਭਾਈ ਹੋਣੀ ਵੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਸਾਡੇ, ਉਹ ਤੇ ਲੇਟ ਗਏ ਨੇ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੋਰ 5-10 ਮਿੰਟ ਨੇ, ਬਾਅਦ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੌ ਜਾਣਾ। ਯਾਰ ਯਾਰ ਸਾਨੂੰ ਚੁੱਕ ਲਾ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੁੱਕ ਲਾਇਆ ਬਸ। ਕੋਈ ਨੀਂਦ ਆਈ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯਾਰ। वो ऊपर खलोता है। ਇੱਥੇ ਵੀ ਰੋਲਾ ਪੈ ਗਿਆ यार, दसो भाई। ओके, अल्लाह हाफिज़। तो अब हम लगे हैं सोने, च नींद आई है ते सोंदे हैं भाई। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਸੁਖਲਾਲ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਵੀ ਸੌਣ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ। हाँ जी, बाकी मिलते हैं आपको सुबह उठ के। ओके, अल्लाह हाफिज़।